आप सबको होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। आशा है कि आपका होली का त्यौहार आप अच्छे से सेलिब्रेट कर रहे होंगे। और होली क्यों हम मनाते हैं इस चीज़ को भी नहीं भूल रहे होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे, लेकिन ये भी ध्यान रखें कि कुछ जिम्मेदारियां भी हैं। बहुत ज़्यादा भी मस्ती नहीं करनी है कि होली का त्यौहार आपके लिए, आपके घर परिवार वालों के लिए समस्या बन जाए, और लोग जब अगली बार होली मनाएं तो उस चीज़ को अपनी अच्छे से ना मनाएं, क्योंकि होली जैसे त्यौहार एक्चुअली देखा जाए तो इसमें कुछ भी रिस्क नहीं है। लेकिन आज के समय में जैसे कल्चर बनता जा रहा है कि होली का त्यौहार नशापत्ती के लिए है और लोग ढेर सारा करते हैं, और आज के समय में तो समाज में भी ये एक्सेप्टेड होता जा रहा है कि आज होली है तो पी के ही आएंगे बच्चे, इस चीज़ को बदलें, अपनी जिम्मेदारी को समझें। और बहुत सुरक्षित त्यौहार है होली, उसको सुरक्षित तरीके से ही मनाएं, उसको एक ख़राब चीज़ के लिए यादगार ना बनाएं कि ज़िंदगी भर के लिए कोई आपकी गलती से किसी के साथ में कुछ हो गया या आप ही उल्टा सीधा कुछ कर दिए, अपने दोस्त को बोल दिए, वो चीज़ें ज़िंदगी भर के लिए रहेंगी। तो अच्छे से होली का त्यौहार मनाएं। जो आपसे रूठे हैं, जो जिनसे आप रूठे हैं, कोशिश करें बातचीत करने का, क्योंकि होली तो दो दिलों के मेल का त्यौहार है, तो मेल मिलाप बढ़ाते रहें। ये ध्यान रखें कि होली हम क्यों मनाते हैं, और कहीं हम ऐसी चीज़ों के लिए होली तो सेलिब्रेट करते हैं लेकिन ऐसी चीज़ों को तो कहीं हम प्रमोट नहीं करते जो समाज के लिए गलत है। हो सकता है मेरे लिए बेनिफिशियल हो लेकिन समाज के लिए वो चीज़ गलत हो, ये चीज़ ध्यान में रखना है और खुद आकलन करना है। कोई आपके काम को बार बार नहीं देखेगा, कोई आपकी लाइफ स्टाइल को, आपके विचारों को चेक नहीं करेगा, आपके विचार, आपका जो दिनचर्या, जो जीवन है, आपसे बेहतर कोई नहीं जानता, तो उसका आप खुद आकलन करें। आज का त्यौहार यह भी सिखाने के लिए है। तो जब दिन में बैठें तो एक बार ध्यान रखें कि कहीं आपने कुछ गलत तो नहीं किया, किसी को धोखा तो नहीं दिया, किसी को नुकसान तो नहीं पहुंचाया, किसी अपने का दिल तो नहीं दुखाया। सो ये सब चीज़ें भी देखनी जरूरी है, उसका आकलन करना चाहिए, और बुराइयों से जितना हो सके उतना दूर रहने की कोशिश करें। एक बार फिर से होली की ढेर सारी शुभकामनाएं सभी को। खूब मस्ती करें, खूब इंजॉय करें।